I'm still figuring out my intro. I really think you guys know about Ridley Scott. Am I right? No, no problem. Cause the dude is at most known for his dystopian world. But moving ahead, Raised by Wolves की स्टोरी है दो एंड्रॉइड्स की जो अर्थ डिस्ट्रॉय हो जाने के बाद केपलर 22b पर आ जाते हैं ताकि वो वहां पर सिविलाइजेशन फिर से चालू कर सके। और वो सिविलाइजेशन कैसे वो चालू करते हैं वो आपको HBO Max पर 10 एपिसोड्स देखकर पता चलेगा। सही बताऊं यार तो रेस्ड बाय वुल्व्स के पहले एपिसोड का पहला हाफ किसी भी तरीके से देख लो, क्योंकि अगर तुम वो झेल लेते हो ना तो उसके बाद सीरीज एक ऐसी पेस पकड़ती है कि वो इतनी ज्यादा ग्रिपिंग हो जाती है कि जितने भी अवेलेबल एपिसोड्स होते हैं ना वो आप एक ही बारी में देखकर खत्म कर दोगे। एंड आई एम सेइंग दिस बिकॉज जब सीरीज एस्टैब्लिशमेंट करने के बाद अपने कैरेक्टर्स को एक्सप्लोर करती है तो ऐसे माइंड ब्लोइंग ट्विस्ट एंड टर्न्स आने लगते हैं कि शो एक्सट्रीम लेवल पर चले जाता है और हमें शो काफी ज्यादा इंट्रीगिंग लगने लगता है। और धीरे धीरे करके जब हम उनकी जर्नी में डाइव इन करते हैं तो यू आर जस्ट गोइंग टू इमेजिन की oh my god, this thing or that thing is really exceptional. If I talk about transparency of this show is really like crystal clear and I'm saying this because characters का जो mindset है और जो psyche है और जो उसका behavior है वो शुरुआत से ही understandable है। We know what father wants, we know what mother needs and we also start to know what Campion is looking for, and these are those details which we really look in a series. Let me be clear with you guys कि अगर आप में पेशेंस नहीं है तो आप इस शो से बहुत ही ज्यादा बोर हो जाएंगे, बट अगर आपको स्लो पेस्ड, डेप्थ एंड नॉट सो स्टीरियोटिपिकल ट्विस्ट एंड टर्न्स देखना पसंद है तो ये सीरीज आपके लिए चंगा है जी, क्योंकि स्टोरी में हर चीज एक्सप्लोर की गई है और हमें बकायदा एक्सप्लेन भी करी गई है। एंड ट्रस्ट मी सेकंड और थर्ड एपिसोड में जाके तो जो इंटरेस्ट का लेवल है वो ऊपर जाने लगता है हमारा। रेज्ड बाय वुल्व्स बिलीफ, faith, religion and integrity को भी challenge करता है, and that is in a good way and a bad way also. But if I talk about the look of this show, I will just say it's crazy. मतलब इतना heavy production, just look at these images and think कितने efforts डाले होंगे। And I can tell you by showing this picture कि जो actual war scenes है और जो action sequences है वो इतने परफेक्टली किए गए हैं कि वो तो आपको शो देखकर ही पता चलेगा। ट्रस्ट मी, दिस शो इज गोइंग टू मार्क इट्स प्रेजेंस। द बैकग्राउंड स्कोर इज फैंटास्टिक एंड द प्रोडक्शन वर्क इज आल्सो क्रेजी एज फक। But if I talk about performances, then I will say Abu Bakar Salim looked a bit flat. Maybe जो उनके फादर का जो कैरेक्टर है वो वैसे ही खुद में स्थिर है तो वो बहुत काम और खुद को बंधा हुआ रिस्ट्रिक्टेड सा हमें लगता है, तो मे बी दैट वॉज द थिंग जो मैं उनसे कनेक्ट नहीं कर पाया। बट आई लव द मदर, द वे शी वॉज शोइंग हर लव एंड अफेक्शन टू हिज चाइल्ड एंड सडनली इन अ स्प्लिट सेकेंड शी वॉज टर्निंग इन टू अ मॉन्स्टर एंड डूइंग क्रेजी स्टफ्स। That was literally shocking. लेकिन वापस से जाते हुए मैं एंड में आपको यही बोलूंगा कि शो का पेस आपको बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्ट करेगा अगर आपको स्लो पेस्ड मूवीज या सीरीज पसंद नहीं है तो। एंड बाय नोटिसिंग ऑल दैट आई एम गोइंग टू से रेज्ड बाय वुल्व्स इज ठीक ठाक है, देख ले यार। डू लेट मी नो इन कॉमेंट सेक्शन कि आप किस सीरीज का वेट कर रहे हैं 2020 में। एंड एज ऑलवेज thank you so much for watching this video till the end and don't forget to subscribe my channel.